फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमारे पास यह एक सीलिंग फैन है जो कि बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। चलिए सबसे पहले हम प्रैक्टिकली फ़ैन का साउंड चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे पास ये सीलिंग फैन काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा है। यदि आपके पास भी कोई सीलिंग फैन है और यदि ये इस तरह से काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा है तो उसे किस तरह से ठीक किया जाएगा, फ़ैन के साउंड करने के पीछे क्या क्या रीज़न होते हैं, सब कुछ आज के वीडियो में हम प्रैक्टिकली समझ लेते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले देखिए, फ़ैन में आपको जो कनेक्शन के लिए कनेक्टर दिया जाता है, इस कनेक्टर से सबसे पहले आप सभी कनेक्शन को रिमूव कर लीजिए। फ़ैन का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है इसका डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले हमें सभी कनेक्शन को रिमूव कर लेना है। अभी यहाँ से देखिए, आपको 3 बोल्ट दिए जाते हैं फ़ैन की फिटिंग के लिए, तो आपको तीनों बोल्ट को यहाँ से रिमूव कर लेना है। चलिए सेकंड बोल्ट और ये थर्ड बोल्ट, देखिए तीनों बोल्ट को आपको सबसे पहले यहाँ से रिमूव कर लेना है। अभी यहाँ से फ़ैन का जो फ्रंट कवर है, इस फ्रंट कवर को हमें रिमूव कर लेना है। हल्का सा आपको यहाँ प्रेशर लगाना पड़ सकता है। चलिए सबसे पहले हम इसके फ्रंट कवर को यहाँ रिमूव कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप बिगिनर्स है तो वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए, किस तरह से यहाँ पर प्रेशर लगाया जा रहा है, किस तरह से फ्रंट कवर को निकाला जा रहा है। अभी देखिए, फ्रंट कवर निकालने से पहले ये जो आपके कनेक्शन के तीनों वायर है, कॉमन, स्टार्टिंग और रनिंग के, इन्हें आपको सबसे पहले अंदर कर देना है। किसी भी वायर ने कटना या पीटना नहीं चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। तो सभी वायर्स को हमने अंदर कर दिया है ताकि फ्रंट कवर यहाँ से आसानी से निकाला जा सके। देखिए काफ़ी आसानी से हल्का सा प्रेशर लगाकर आप इस कवर को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। देखिए अभी इस बेयरिंग को यदि हम ध्यान से देखते हैं तो ये काफ़ी गुड कंडीशन में है। अभी यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ से इसके स्टेटर सिरे को यहाँ से हल्का सा ठोक कर निकालना होगा। देखिए इसके स्टेटर को अभी हमने निकाल लिया, हल्का सा प्रेशर लगाकर। इसकी शाफ्ट एकदम सही है। कई बार शाफ्ट यदि कट जाती है तो शाफ्ट कटने की वजह से भी आपका फ़ैन साउंड करता है, तो इसकी शाफ्ट एकदम सही है, शाफ्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अभी हम यहाँ पर इस बेयरिंग को देखते हैं तो यह जो बेयरिंग है ये काफ़ी ज़्यादा जाम हो चुका है। जो फ़ैन का साउंड करने का जो रीज़न था वह यह वाला बेयरिंग है। देखिए ये बेयरिंग एकदम फ्री है, इसे हम चेक कर लेते हैं, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है और एकदम फ्री है। देखिए इस तरह से ये बेयरिंग एकदम फ्री है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट यह वाला जो बेयरिंग है, यह बेयरिंग में आप देखिए काफ़ी ज़्यादा यह जाम हो चुका है, जिसकी वजह से हमारा फ़ैन जो है वह साउंड कर रहा था। फ़ैन का साउंड करने के पीछे या तो शाफ्ट कट जाएगी तो आपका फ़ैन साउंड करेगा, या फिर बेयरिंग की प्रॉब्लम होगी तो आपका फ़ैन साउंड करेगा। चलिए 6201 नंबर के मॉडल का बेयरिंग हम मार्केट से लेकर आए हैं। आप पहले चेक कर लीजिए कौन सा बेयरिंग है। इसे पुलर की सहायता से, देखिए पुलर को इस तरह से फिट कीजिए आप। देखिए इस बेयरिंग को अभी हम पुलर की सहायता से काफ़ी आसानी से निकल जाएगा ये। देखिए इसे हल्का सा आपको रोटेट करना होगा और प्रेशर लगाने से ये काफ़ी आसानी से पुलर की सहायता से, देखिए अब इसे यहाँ पर देखिए हमारी हैंड पोजीशन किस तरह से, हैंड पोजीशन को आप वॉच कीजिए। देखिए यहाँ पर इसे हल्का सा आप प्रेशर लगाइए तो आपका जो बेयरिंग है काफ़ी आसानी से बाहर आ जाएगा। देखिए हमारा बेयरिंग यह बाहर आ गया है। फ़ैन के साउंड करने के पीछे मेनली 2 ही रीज़न होते हैं, या तो शाफ्ट कट जाती है या फिर बेयरिंग की प्रॉब्लम होती है। इस फ़ैन में शाफ्ट की कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, जो मेन प्रॉब्लम है वो ये बेयरिंग के कारण आप साउंड सुन सकते हैं। देखिए बेयरिंग के कारण हमारा ये फ़ैन साउंड कर रहा है। जो हमारा पहला बेयरिंग है जो एकदम एक्यूरेट कंडीशन में है, उसमें भी हमें ग्रीस लगा देना है ताकि उसकी भी लाइफ बढ़ जाए, आगे चल के वह बेयरिंग ख़राब नहीं हो। तो उसका हमने फ्रंट कवर निकाल लिया है और अंदर अच्छे से इसमें अभी हम ग्रीस लगा देते हैं ताकि इस फ़ैन की जो लाइफ है वह भी बढ़ सके। चलिए इसका कवर को अभी हमने इसके लॉक को लगा देना है ऊपर से। देखिए आप जो सेकंड बेयरिंग है इसको भी अच्छे से पहले ग्रीस लगा दीजिए ताकि इसकी भी लाइफ बढ़ सके। 6201 नंबर का बेयरिंग हम मार्केट से लेकर आए, इसे आपको हल्का सा ठोकना होगा। देखिए हल्का सा ठोक कर आप काफ़ी आसानी से इसे फिट कर सकते हैं। चलिए अभी हमने इस बेयरिंग को भी फिट कर लिया है। बेयरिंग को फिट करने के लिए आपको इसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं ठोकना है, काफ़ी आसानी से ये फिट हो जाएगा। देखिए 6201 नंबर का बेयरिंग हमने इसमें लगाया। आप पहले मॉडल नंबर ज़रूर चेक कर लीजिए, उसके बाद आप उस बेयरिंग को लगाइए। अभी कई फ़ैन में क्या होता है, इस तरह से ये वॉशर दिया जाता है जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है।
तो इस फैन में ये जो वाशर है, ये वाशर भी कट चुका है। देखिए इस तरह से ये वाशर भी कट गया है, तो इसकी प्लेस पर हम एक नया वाशर लगा देते हैं, काफ़ी ज़रूरी होता है ये। चलिए ये वाशर को अभी हम यहाँ पर लगा देते हैं। अभी इसके ऊपर अभी हम फ्रंट कवर लगा लेते हैं। दोस्तों आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए, हमारी हैंड पोजीशन किस तरह से हमने कोई भी कनेक्शन को रिमूव किया है। चलिए इसके ऊपर अभी हम यहाँ पर चलिए लॉक लगा दिया है। अभी देखिए इसने एकदम फ्री होना चाहिए, ज़रा भी जाम ना हो, इसका आपको ध्यान रखना है। और इसके ऊपर इस तरह से स्प्रिंग ज़रूर लगाइए, हर फैन में ये स्प्रिंग दिया जाता है। यदि आप बिगिनर्स हैं तो स्प्रिंग ज़रूर लगाइएगा। चलिए इस कवर को हमने लगा लिया है। देखिए ये एकदम फिक्स्ड होना चाहिए। देखिए ये कवर काफ़ी आसानी से फिक्स्ड हो गया है। इसका जो बैक कवर है, इस बैक कवर को हमें लगा लेना है इस तरह से। देखिए इस तरह से आपको हल्का सा प्रेशर लगाकर इसे नीचे की तरफ दबाना होगा। जिस तरह से हमने खोलते समय प्रेशर लगाकर इसे खोला था, उसी तरह से प्रेशर लगाकर आपको दबाना होगा इसे हल्का सा। देखिए हल्का सा प्रेशर लगाइए, ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाना है, और होल से होल मिलना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है इस तरह से। देखिए तीनों होल हमारे मिल जाएंगे यहाँ पर, और इसे हमें इस तीनों जो बोल्ट हमने रिमूव किए थे, तीनों बोल्ट को यहाँ पर अच्छे से टाइट कर देना है, लूजिंग नहीं छोड़ना है। चलिए पहले हम हल्का हल्का सा तीनों बोल्ट को लगा लेते हैं। फ़ैन को फिटिंग करने के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जब आप इस तरह से बोल्ट को टाइट करें तो इसके स्टेटर को इस तरह से रोटेट कर कर देखते रहे, इसने एकदम फ्री होना चाहिए, जाम नहीं हो। यदि वह अंदर से जाम होगा तो उस कंडीशन में आपका जो फ़ैन है वो गर्म होकर जल भी सकता है। तो आप अंदर से इस स्टेटर को देखिए इस तरह से रोटेट कर कर देखते रहिए, इसने एकदम फ्री होना चाहिए। और सभी बोल्ट ने एकदम बराबर कसे हुए होना चाहिए, किसी भी बोल्ट ने कम या ज़्यादा टाइट ना हो, इसका आपको ध्यान रखना है। देखिए सभी बोल्ट को हमने एकदम बराबर अच्छे से टाइट कर लिया है। देखिए एकदम हमारे पास स्टेटर एकदम फ्री है। देखिए एकदम अच्छे से इसे हमें टाइट कर लेना है। देखिए हमारे फ़ैन की जो मेन रीज़न था साउंड का, बैरिंग था, तो बैरिंग हमने रिप्लेस कर दिया है। अभी जो कनेक्शन के लिए 3 वायर्स थे, तीनों वायर्स को यहाँ पर हमें यहाँ से कनेक्शन के लिए बाहर निकाल लेना है। फ़ैन में बेसिकली 3 वायर भी हो सकते हैं, 4 वायर भी हो सकते हैं। नॉर्मली हमारे पास 3 वायर है, कॉमन, स्टार्टिंग और रनिंग वायर। चलिए कैपेसिटर का जो कनेक्शन किया जाता है स्टार्टिंग और रनिंग वायर के साथ किया जाता है। सबसे पहले इस लॉक को हमने लगा दिया है। चलिए स्टार्टिंग और रनिंग के साथ आप कैपेसिटर के दोनों वायर को लगा दीजिए। कभी भी कॉमन में कैपेसिटर के वायर को नहीं लगाया जाता है। आप कॉमन वायर को आपको सबसे ऊपर की तरफ लगा देना है। और यदि आप बिगिनर से है तो जब आप कनेक्शन को रिमूव करें तो पहले उसे नोट डाउन कर लीजिए, उसके बाद ही आप कनेक्शन को रिमूव कीजिए। और जिस तरह से आपने कनेक्शन को रिमूव किया था उसी तरह से आपको कनेक्शन कर लेना है। कॉमन जो वायर है उसे सबसे ऊपर की तरफ लगाया जाता है। रनिंग वाइंडिंग का वायर कैपेसिटर के साथ सबसे नीचे की तरफ लगाया जाता है, जिसमें हमें सप्लाई कनेक्ट करना होती है। चलिए इस तरह से कनेक्शन को आपने पहले जिस तरह से रिमूव किया था उसी तरह से आपको कनेक्शन करना है। चलिए अभी हम फ़ैन को रन कर कर देख लेते हैं साउंड कितना कर रहा है अभी ये। देखिए अभी हमारे फ़ैन का जो साउंड है वो बिल्कुल ही कम हो चुका है। हमारे फ़ैन में साउंड करने के पीछे जो मेन रीज़न था वो उसके बैरिंग के कारण ये साउंड कर रहा था। कई फ़ैन में शाफ्ट यदि कट जाती है तो उस कंडीशन में भी आपका फ़ैन साउंड करता है। आई होप आपका कॉन्सेप्ट यहाँ क्लियर हुआ हो। यदि आपका फ़ैन साउंड कर रहा है तो इसके पीछे क्या क्या रीज़न होता है, इसे किस तरह से रिपेयर किया जाता है। फ्रेंड्स यदि इस वीडियो से आपने कुछ नई इन्फॉर्मेशन सीखी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। सो आज के लिए इतना ही। थैंक्स फ्रेंड्स।